हेलो गाइस, दिस इज़ द एलेक्स कफ टैबलेट। ये लॉजेंसेस होती है लेमन जिंजर फ्लेवर में, और ये ड्राई कफ के लिए यूज़ होती है, सूखी खांसी के लिए। और इसका जो कंपोजिशंस होता है वो डेक्स्ट्रोमिथर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg होता है, और ये 118 रुपये की आती है। 1 टैबलेट आपको 10 रुपीज़ की पड़ जाएगी, और ये सिर्फ सूखी खांसी के लिए यूज़ होती है, ना कि बलगम वाली खांसी के लिए। तो अगर आपको सूखी खांसी है और आपके गले में खराश है तो यू कैन टेक फॉर दिस मेडिकेशंस, एंड इट इज़ वेरी हेल्पफुल फॉर योर ड्राई कफ।